गाइस आप लोग कैसे उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। हम अभी जा रहे वॉकिंग करके, मेरे हस्बैंड चले गए हैं आगे जाकर गाड़ी से जाएंगे, तो अभी जा रहे हैं पैदल ही। और इधर डुगू है, देखिए इसको हाथ में अभी तक रोटी लिया हुआ है, इसका कब खत्म होगा पता नहीं। और इधर डॉग भी काटेगा छीनेगा, तो हम तो उस पर कुछ कर नहीं सकते हैं क्योंकि तुम जल्दी फिनिश नहीं कर रहा। और इसको देखिए, ए बोलो तू तुम्हारा लगा लिया है बिना मतलब का और तो अभी पता नहीं किधर है, तो जाएंगे। पापा वो नहीं है, यही जाए